हेलो दोस्तों, आपका अपने यूट्यूब चैनल डिजिटल शिक्षा में स्वागत है। तो गाइस, क्या आप भी उन लोगों में से हैं जो अपने मोबाइल को जब चार्जिंग पर लगाते थे तो बार बार उस मोबाइल की तरफ देखने जाते हैं कि आपका मोबाइल कितने % चार्ज हो चुका है, या अपने मोबाइल को रात को चार्जिंग पर लगा के सो जाते हैं, फिर आपको पता ही नहीं चलता कि आपका मोबाइल कितने बजे फुल चार्ज हो जाएगा और वो रात भर चार्जिंग पर लगा रहता है फुल चार्ज होने के बावजूद भी। तो गाइस, इसी समस्या का सोल्यूशन लेके मैं आज आया हूँ एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में। जब आप अपने मोबाइल को चार्जिंग पर लगाएंगे तो आप उसमें एक % सेट कर देंगे कि मान लीजिए 90% या 80%, और जब वो 80% चार्ज हो जाएगा तो आपके पास एक नोटिफिकेशन आएगा, जैसा अलार्म बजता है ऐसे रिंगटोन बजेगी। या आप अपने मोबाइल पे एक फ़नी आवाज़ भी लगा सकते हैं, मतलब कुछ भी लिख के लगा सकते हैं, जैसे कि मैं आपको लगा के दिखाऊंगा कि भैया आपका मोबाइल चार्ज हो गया, चार्जिंग पर से निकाल लो। इस तरीके से भी आप कोई भी साउंड इस पर लगा सकते हैं। तो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस एप्लीकेशन के लिए गाइस आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने प्ले स्टोर पर जाना है और यहाँ पर सर्च करना है बैटरी साउंड नोटिफिकेशन। ठीक, और इस वाले एप्लीकेशन को यहाँ से डाउनलोड कर लेना। ठीक है, मैंने इसको पहले से ही इंस्टॉल कर रखा है तो मैं इसको करूँगा ओपन। ठीक, यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना है, प्लस वाला आइकन पर क्लिक करना। ठीक है, यहाँ आपको 4 ऑप्शन दिखाएंगे देंगे, कनेक्टेड, डिसकनेक्टेड, फुल बैटरी और लो बैटरी। मतलब आप इन 4 कंडीशन में एक साउंड लगा सकते हैं। मतलब कि जब आप अपने मोबाइल कनेक्टेड का मतलब जब आप अपने मोबाइल को चार्जिंग पर लगाएंगे, मतलब जैसे आप अपने मोबाइल की पिन को अपने मोबाइल में एंटर करेंगे तो तुरंत आपको एक नोटिफिकेशन मतलब साउंड बजेगा। वो आप साउंड यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, ऑडियो फाइल सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई भी रिंगटोन लगा सकते हैं, इसमें दे रखी है आपको एप्लीकेशन में, या टेक्स्ट टू स्पीच करके जो भी आप इस पर लिखेंगे वो यहाँ से बोलेगा। ठीक है, दूसरा होता है डिसकनेक्टेड, मतलब जब आप अपने चार्जर की पिन को मोबाइल में से निकाल लेंगे तब भी आपको एक साउंड सुनाई देगा। ठीक, थर्ड कंडीशन में है गाइस फुल बैटरी, मतलब आप अपने मोबाइल को कितने % पे नोटिफिकेशन देना चाहते हैं। मैं अपने मोबाइल को 90% से ज़्यादा चार्ज नहीं करता हूँ, तो मैं इसमें देखिए आपको दिखाता हूँ कि 90% जब मेरा मोबाइल हो जाएगा तो कैसे साउंड उस पर आएगा। ठीक है, तो फुल बैटरी के लिए गाइस आपको क्या करना है, इस पर लिखना है 90। ठीक, % इस पर अपने आप आगे आ रहा है। ठीक, यहाँ से आप अपनी ऑडियो यहाँ से लगा सकते हैं, फाइल मैनेजर में से यहाँ रिंगटोन लगा सकते हैं। मैं दिखाता हूँ एक फ़नी लिख के यहाँ पे टेक्स्ट टू स्पीच में। ठीक है गाइस, मैंने लिख दिया, देखो मैं इसको प्ले करके दिखाता हूँ आपको। भैया आपका मोबाइल चार्ज हो गया H। भैया आपका मोबाइल चार्ज हो गया H। तो गाइस, है ना ये कमाल का फीचर। इस तरीके से आप कोई भी फ़नी आवाज़ यहाँ पे लगा सकते हैं, जो भी आप इस पे लिखेंगे वो आपको टेक्स्ट स्पीच करके मतलब वहाँ पे बोलेगा। या आप अपने कोई नॉर्मल एक रिंगटोन भी लगा सकते हैं, जो आपका जब मोबाइल 90% चार्ज हो जाएगा तो आपकी रिंगटोन बजेगी, तो आपको पता चल जाएगा कि आपका मोबाइल जो है इतने % चार्ज हो चुका है, आप अपने मोबाइल को निकाल लेंगे। ठीक, इसके बाद गाइस इसमें 4th कंडीशन है लो बैटरी की। मान लीजिए आपका मोबाइल रात भर लगा हुआ है, या मान लीजिए आपने अपने मोबाइल में सॉन्ग वगैरह बजा रखे बहुत देर से। ठीक, और आपका मोबाइल जो लो बैटरी होगा, आपको पता ही नहीं है, सॉन्ग बजे जा रहे हैं। ठीक है, या आपका मोबाइल अपनी जेब में रखा, आपको पता ही नहीं कि आपका मोबाइल लो बैटरी होगा, आपको उसको चार्जिंग पर भी लगाना, तो आप उस कंडीशन में यहाँ पे साउंड लगा सकते हैं। और यहाँ पे पहले % सेलेक्ट कर लेंगे, मतलब जो लो बैटरी का नोटिफिकेशन है आपको कितने % पे आएगा, 10% पे, 15% पे या 20% पे। ठीक, मान लीजिए मेरे को 20% लगाना, तो इस तरीके से लिख के यहाँ पे मैं लगा दूँगा और यहाँ पे लिख दूँगा भैया आपका मोबाइल लो बैटरी है। इस तरीके से लिख के भी आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, और देखिए आपको जब यहाँ लिख लेंगे तो आपको क्या करना है, मैं इसको लगाता हूँ इस फुल बैटरी वाले पे। ठीक, और यहाँ पे आपको इस कॉर्नर पर कर देना क्लिक। ठीक, इस तरीके से आपकी जो है आपकी एक जो लिस्ट सेव हो चुकी है। ठीक, आप एक से ज़्यादा भी इसमें लगा सकते हैं, मतलब एक साथ 4 भी लगा सकते हैं, लो बैटरी वाली भी लगा सकते हैं, कनेक्टेड वाली भी और डिसकनेक्टेड वाली, 4 भी एक साथ इसमें लगा सकते हैं। ठीक है, तो गाइस कैसा लगा आपको फीचर कमेंट करके जरूर बताना, और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना।